चलो इसको इसमें रख दो, इसमें रखना है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। डाल दो मिट्टी, हाँ अच्छे से डाल दो, और डाल दो मिट्टी। हाँ थोड़ी ज़्यादा डाल दो। बहुत अच्छे। तो आज आद्विक ने लगा दिया है एक प्लांट। यस लग गया। वो जस्ट यही देख रहे हैं कि भैया क्या कर रहे हैं। कितनी कितनी मज़ा आ रही है इनको कि भैया मिट्टी खेल रहा है। अरे भाई तुम्हें देख के। तो आद्विक कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? पसीना आ गया तुम्हें? हाँ बस लग गया बस थोड़ा सा बच्चा, बाकी हम लोग पूरा कर देंगे। बाकी तुमने लगा दिया है। देखो भाई तुमको देख के वो जस्ट बहुत हंस रहा है। हाँ तुम भी सीख गए प्लांट लगाना, वेरी गुड।